एक गांव में एक दयालु किसान हर दिन अपने खेत के किनारे बची हुई रोटी रखता था। एक छोटी चिड़िया हर दिन आती और अनाज खाती और खुशी से चहकती। एक दिन किसान खेत में सो रहा था, तभी एक सांप उसके पास आया। चिड़िया जोर से चिल्लाई। किसान जाग गया और तुरंत दूर चला गया। उसकी जान बच गई। किसान ने चिड़िया को देखकर मुस्कुराया और कहा, अच्छाई कभी व्यर्थ नहीं जाती। उस दिन के बाद किसान ने अन्य पक्षियों को भी खिलाना शुरू कर दिया। चिड़िया हर दिन उसका शुक्रिया अदा करती और गाती, दोस्ती, प्यार और अच्छाई का एक गीत। क्या दोस्तों, आपने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया